800 ml के इलेक्ट्रिक केटल लॉर्ड में हमारे पास रीस्टॉक हुए हैं। चेक करें दो, इसमें हमारे पास कलर आए हैं, ब्लैक और वाइट कलर। वेबसाइट पे आप चूज़ कर सकते हैं। क्वालिटी और डिज़ाइन दोनों बेहतरीन है। 800 वाट पावरफुल एलिमेंट इसमें लगा है और ये चेक करें इस तरह का पावरफुल आउटपुट ये आपको देता है। 2 से 3 मिनट में ये पानी को फुल उबाल देता है। इसमें आपको वाटर गेज भी मिलता है। 800 ml इसकी कैपेसिटी है और 800 वाट एलिमेंट इसमें लगा है। इसके अलावा ये केटल पानी उबालते ही ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। सेफ्टी फीचर भी इसमें दिए गए हैं। काफ़ी यूनिक आइटम है, ओरिजिनल लॉर्ड है। अभी ऑर्डर करें।